silent. ये खाने में बहुत टेस्टी और बहुत ही हेल्दी हैं। ये आप किसी भी तरह खा सकते हैं, ब्रेकफास्ट में या इवनिंग स्नैक्स के रूप में। बच्चों को बहुत अच्छे लगते हैं। प्लीज ट्राई करें और आपको पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। वेलकम टू आरना किचन। आज मैं आपको एग टिक्की बर्गर बताऊंगी जो बच्चों को बहुत अच्छा लगता है। और ये इसमें हमें चाहिए, हमने यहाँ पे लिए हैं 2 बर्गर। आप जितने बर्गर बना रहे हो आप ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने अमूल चीज लिया है, मैंने अमूल चीज की एक टिक्की ली है। आप कोई भी चीज ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने 4 एग्स लिए हैं। यहाँ पे मैं शिमला मिर्च को कट किया है बारीक बारीक, टमाटर को कट किया है, प्याज के रिंग्स कट किए हैं जो मैं बर्गर में डालूंगी, मेयोनीज, टमाटो सॉस, ऑरिगेनो, चिली फ्लेक्स एंड शेजवान सॉस। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैं एग को एक बाउल में तोड़ दूंगी। इसमें मैं शिमला मिर्च, ये 2 टीस्पून है, टमाटर 1 चम्मच, प्याज आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। ज्यादा खाते हैं तो आप ज्यादा डाल लीजिए। इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। इसमें थोड़ा सा हम सॉल्ट डालेंगे। सॉल्ट कम डालें क्योंकि मेयोनीज में, सॉस में, सब चीजों में सॉल्ट होता है, इसलिए हम सॉल्ट थोड़ा कम डालेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब हम इसमें थोड़ा सा ऑरिगेनो, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स, इन सबको डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसकी टिक्की बनाएंगे। अब हम इसमें एक पैन रखेंगे। इसको हम गैस ऑन करके इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे, आधा ग्लास करीबन। और एक बाउल में हम, मेरे पास रिंग नहीं है, इसके लिए रिंग चाहिए होता है, मेरे पास रिंग नहीं है तो मैं एक बाउल में बनाऊंगी। इसको हम थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे, इसमें हम अच्छे से कोट कर देंगे ऑयल को। अब ये पानी गर्म हो जाएगा, तब हम इसमें आगे का प्रोसीजर करेंगे। जब तक पानी गर्म हो रहा है तब तक हम बर्गर बंस को थोड़ा सा ग्रिल कर लेंगे। बंस को मैं बीच में से कट कर लूंगी। मैं इसको हल्का सा ग्रिल करूंगी। ये सॉफ्ट हो जाएगा।
पानी गर्म हो चुका है। अब मैं थोड़ी सी गैस को लो कर दूंगी जिससे मेरा हाथ न जले, और मैं इसको यहाँ रखूंगी बीच में, और उसमें थोड़ा सा एग डाल दूंगी मैं, और इसको मीडियम फ्लेम पे ढक करके थोड़ी देर के लिए 10 से 15 मिनट के लिए पकाएंगे। ये देखिए बर्गर बन्स रेडी हैं। जब तक वो एग हो रहा है तब तक मैं इसमें सॉस लगा लेती हूँ। थोड़ा सा मैं इसमें शेजवान सॉस भी लगाऊंगी। ये भी टेस्ट के आप अकॉर्डिंग लगा सकते हैं। थोड़ा सा इसमें चिली होता है, जितना आप खाते हैं उस तरह से लगा लीजिए। देखिए ये हो गया है। इसको पता करने के लिए इसमें एक फोक डाल के देखें, पता चल जाएगा। ये साफ आएगा तो इसका मतलब ये हो गया है। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। देखिए ये एग की टिक्की तैयार हो गई है। अब मैं इसको बर्गर पे रखूंगी। इसके ऊपर मैं थोड़ा सा ये चीज के स्लाइस डालूंगी, और इस पे इस वाले पे मेयोनीज लगाऊंगी। ये देखिए इजी एंड टेस्टी बर्गर तैयार है। आप अपने बच्चों को खिलाइए, वो बहुत पसंद करेंगे और बहुत हेल्दी भी है।